Richa Singh. Welcome to our 18 Defense Academy and welcome to class 11th. So I'll be taking your chemistry and we will be starting with the video lectures till the time there is a lockdown. So till that time, please stay inside and stay safe. Right? So we start with your chemistry syllabus. Right? Aapki jo chemistry hai, it is divided into three main parts. Okay? First is physical chemistry. Second is inorganic chemistry. And third is organic chemistry. Okay? So we are going to start with the physical chemistry part of it, which comprises of the first book of your chemistry. ठीक है? कौन-कौन सी books आपकी chemistry में लगी हुई हैं? You need to have NCERT chemistry for class 11th, volume 1 and volume 2. Okay, all those who don't have these books, till the time the market is closed, you can download it from the CBSE's official website. Okay, you can download the first few chapters, right? And later, at a later stage, you can also take one very important book. Again, this is prescribed by CBSE. This is Exemplar. It's a very good book, will help you in your competitions. Okay, that is your JEE and NEET, right? So we're going to start with the first chapter of the first book, which is a part of your physical chemistry syllabus. Okay, and the chapter is basic concepts of chemistry, right? As the name suggests, basic concepts matlab sabse basic cheezein jo chemistry ke bare mein hai. ठीक है, when you study chemistry, the first thing you study is matter. ठीक है, तो we are going to start with the classification of matter, right? So before we start with the classification, can you tell me what is matter? You have done this in all your classes, in class 7th, in class 9th, right? So what is matter? Yes, matter is anything that occupies space and has mass. ठीक है, कोई भी चीज जो जगह घेरती है और उसका कुछ भार है. That is your matter. Okay? Right? So basically there are 5 states of matter. Kaun-kaun si hoti hai? Solids, liquids, gases, plasma and Bose-Einstein condensate. Okay? Jo pehli 3 states hain, solids, liquids or gases, wo aap class 11th or 12th mein bohat details mein padhte ho. Okay? Right? So we begin with the classification of matter. Matter ko classify karne ke do tarike hote hain. That is physical classification and your chemical classification. ठीक है? तो यहाँ से हम इसकी दो branches बना लेते हैं. Physical classification and chemical classification. जब आप matter को physically classify करते हो, आप इसको कैसे classify करते हो? You classify it as solids, liquids and gases. ठीक है? इसके इलावा दो states और हैं, plasma and Bose-Einstein condensate, जो आप 11th, 12th में
नहीं पढ़ते, ठीक है, अभी तक हमारे टेक्स्ट में ये आया नहीं है, ठीक है. सो यू आर गोइंग टू बेसिकली स्टडी अबाउट सॉलिड लिक्विड एंड गैसेस. सॉरी, तो जब आप सॉलिड लिक्विड गैसेस पढ़ते हो, एक छोटा सा बेसिक डायग्राम आपके दिमाग में आ जाता है. एंड दिस डायग्राम सेज इट ऑल. इस डायग्राम से आपको काफी आइडिया हो जाता है सॉलिड लिक्विड और गैसेस की प्रॉपर्टीज का. आपको याद आ रहा होगा, आपने ये डायग्राम किया हुआ है छोटी क्लासेस में, ठीक है. सो अगर ये छोटे छोटे गोल गोल मॉलिक्यूल्स हैं, तो आप सॉलिड्स के बारे में क्या बता सकते हो? दैट मॉलिक्यूल्स आर वेरी टाइटली पैक्ड, ठीक है, और ये मॉडरेट बीच के हैं, ना ज्यादा टाइट है ना ज्यादा लूज है. और गैसेस में क्या है? दे आर लूजली पैक्ड, ठीक है. अगर हम इसी को केमिस्ट्री की भाषा में कहें, तो ये क्या हो जाएगा? इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस. क्या वर्ड यूज करेंगे? इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस. इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच की जगह. सॉलिड्स के अंदर इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बहुत कम है, मिनिमम है, और गैसेस में सबसे ज्यादा जगह है. देखिए कितनी ज्यादा जगह है, दूर दूर है, और यहाँ बिल्कुल साथ साथ चिपके हुए हैं. और लिक्विड्स में अगेन बीच की मॉडरेट स्पेस, ठीक है. सेकेंड इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर इज इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है. एक छोटे से एग्जाम्पल से हम समझते हैं. जैसे अगर यहाँ पे, अगर आपके पास हाथ में एक मैग्नेट है और यहाँ पे एक लोहे का टुकड़ा है, इसके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम होगी. जैसे जैसे ये टुकड़ा मैं मैग्नेट के पास लाती जा रही हूँ, अट्रैक्शन बढ़ती जा रही है. इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे उनके बीच में स्पेस कम होती जा रही है, अट्रैक्शन ज्यादा है. तो सॉलिड्स में, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस सबसे कम है, वो बहुत पास है, तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगी? मैक्सिमम. गैसेस में ऑन द अदर हैंड स्पेस बहुत ज्यादा है, बहुत दूर है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगी? मिनिमम. और यहां पे मॉडरेट. क्लियर है? ओके. थर्ड इज देयर वॉल्यूम. वॉल्यूम मतलब कोई चीज कितनी जगह घेरती है. मैं इसको अंडरलाइन कर देती हूं ताकि कंफ्यूजन ना आए, ठीक है. नाउ वॉल्यूम, सॉलिड जो है, ठीक है, अगर आप एक बुक ले लेते हो, उसको टेबल पे रखो, बेड पे रखो, जमीन पे रखो, कहीं भी रखो, ठीक है, कबर्ड में रखो, वो उतनी ही जगह घेरेगी. दैट मीन्स द वॉल्यूम इज फिक्स्ड, ठीक है. सिमिलरली अगर आप कोई लिक्विड लेते हो, जैसे अगर आप एक जूस का कैन ले लेते हो, ठीक है, लेट्स से 200 ml का है, उसको ग्लास में डालोगे तभी वो 200 ml जगह घेरेगा. अगर आप उसको जग में डाल दोगे या पतीले में डाल दोगे तभी वो 200 ml स्पेस ही घेरेगा, ठीक है. तो इसकी वॉल्यूम भी क्या होती है? फिक्स्ड होती है. गैसेस की अपनी कोई वॉल्यूम नहीं होती. क्या करते हैं? दे टेक द होल स्पेस. जितना बड़ा आपका गैस सिलेंडर है, वो उतने पूरे में फैल जाएंगे. अगर आपके सिलेंडर की वॉल्यूम 1 लीटर है, तो वो 1 लीटर में गैस फैल जाएगी. 2 लीटर है, तो 2 लीटर में फैल जाएगी. तो उनकी अपनी खुद की कोई वॉल्यूम नहीं है. जितने बड़े डब्बे में उसको रखोगे, वही उसकी वॉल्यूम होगी. क्लियर है? उसके बाद आ जाते हैं सॉलिड्स क्या होते हैं. दे आर रिजिड. वो बहते नहीं है. लेकिन लिक्विड्स एंड गैसेस क्या होती हैं? दे आर फ्लूइड्स. फ्लूइड्स क्या होता है? जो चीज बह सकती है, जैसे हवा चलती है, पानी बहता है, ठीक है. सो दिस इज द पॉइंट, राइट. उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और आता है, दैट इज कंप्रेसिबिलिटी. कंप्रेसिबिलिटी मतलब वो कितने ऐसे दब सकते हैं, दैट इज कंप्रेस हो सकते हैं.
Solids are hardly compressible. Even liquids are hardly compressible. Compress hona bahut mushkil hai. Hardly any compressibility. And gases bahut highly compressible hai. Main chahu to is room mein sari jitni bhi gas hai, agar possible ho usko compress karna, to main usko apni puri gas ko itni si hatheli mein compress kar sakti hu, daba ke usme dal sakti hu, theek hai? Kyunki usme space bahut hai, to aise पास लाऊंगी तो स्पेस कम हो जाएगी और वो थोड़ी जगह घेरेगी. ठीक है, सो दीज आर द मेन पॉइंट्स, राइट. उसके बाद आ जाते हैं, सो दिस इज द फिजिकल क्लासिफिकेशन. सो क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस और यू कैन रन द वीडियो अगेन अगर आपका कुछ मिस हो जाता है. ठीक है, आपने तो वीडियो को रोक के साथ में ही नोट्स बनाएंगे. ठीक है, अब हम आ जाते हैं केमिकल क्लासिफिकेशन में. ठीक है, केमिकल क्लासिफिकेशन कैसे होती है? वी क्लासिफाई देम केमिकली एज प्योर सब्सटेंसेस एंड इम्प्योर सब्सटेंसेस. ठीक है, प्योर सब्सटेंसेस कौन से होते हैं? हाँ जी बताइए. प्योर सब्सटेंसेस होते हैं जिसको आप सिंपली सेपरेट नहीं कर सकते, एक सिंपल फिजिकल मीन से सेपरेट नहीं कर सकते. ठीक है, प्योर सब्सटेंस का हर मॉलिक्यूल या हर एटम एक जैसा होता है. ठीक है, क्लियर है. प्योर सब्सटेंसेस में क्या आ जाता है? प्योर सब्सटेंसेस में आ जाता है आपका एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स. ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो मैं फिजिकल क्लासिफिकेशन वाला हिस्सा यहां से हटा देती हूं. ठीक है, सो वी हैव सो फार फिनिश्ड विद द फिजिकल क्लासिफिकेशन. हम केमिकल क्लासिफिकेशन पे आ जाते हैं. ठीक है, अब एलिमेंट्स क्या होते हैं? व्हाट आर एलिमेंट्स? यस, देयर आर 108 एलिमेंट्स. पीरियोडिक टेबल पढ़ा है आप सबने 10th में. ठीक है, हमने पढ़ा उसमें 108 एलिमेंट्स है. एलिमेंट्स क्या चीज है? एलिमेंट्स वो चीज है जिसमें फिजिकल या केमिकल मीन से एक नया एलिमेंट या नई चीज, नया धातु नहीं क्रिएट कर सकते. ठीक है, तो एलिमेंट एक ऐसी चीज है जिसमें हम फिजिकल या केमिकल मीन से एक नई चीज क्रिएट नहीं कर सकते. ठीक है, उसमें से उसको तोड़ के हम एक नई चीज नहीं बना सकते. ओनली न्यूक्लियर रिएक्शंस में एक एलिमेंट जो है उसका एटम ब्रेक हो सकता है. अदरवाइज बाय फिजिकल और केमिकल मींस यू कैन नॉट क्रिएट अ न्यू एलिमेंट फ्रॉम अ एग्जिस्टिंग एलिमेंट. और अगर आप इसको टेक्निकली डिफाइन करो तो ऑल द एटम्स ऑफ एन एलिमेंट have same atomic number, that is same number of protons. ठीक है, clear है. So this is the definition of element. Further हम element को classify कर सकते हैं. कैसे classify कर सकते हैं? We can classify them as metals, non-metals, metalloids and noble gases. ठीक है, so this is how we are going to classify our elements. Metals के बारे में आप सबने पढ़ा हुआ है. ठीक है, 10th में ही पढ़ा है. सो आई एम गोइंग टू गिव यू अ होमवर्क. आप सारे मेटल्स और नॉन मेटल्स की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज लिखोगे अपने नोट्स में एंड यू विल व्हाट्सएप मी योर सॉल्यूशंस. ठीक है, क्विकली आई विल डिस्कस हियर. फर्स्ट, मेटल्स कौन से होते हैं? वो एलिमेंट्स जिनके बाहर वाले शेल में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एंड दे हैव अ टेंडेंसी टू loose electrons. ठीक है, so how do you define a metal? Elements which have
tendency to lose electron. कैसे पता लगता है? इनके आउटर शेल में आपको एक दो या तीन वैलेंस शेल में इतने इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, ठीक है? अदरवाइज क्या प्रॉपर्टीज हैं मेटल्स की? दे आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी और दे आर हाईली मैलिएबल, दैट इज दे कैन बी बीटन इनटू शीट्स, दे आर डक्टाइल, दे कैन बी ड्रॉन इनटू वायर्स, ठीक है? They have high tensile strength, टूटते नहीं है, brittle नहीं होते, ठीक है? They have high melting point, right? They are sonorous, that is जब उसको ऐसे बजाओ तो उसमें से टंग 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 आवाज आएगी, right? उसके बाद they are lustrous, मतलब वो shine करते हैं, ठीक है? ये बड़ी important physical properties हैं. Chemical properties कौन सी हैं? Metals react with acid to give salt and कौन सी गैस? Yes, hydrogen gas. Metals react with bases to give salt and hydrogen gas. ठीक है? तो आपको metals के बारे में ये पता होना चाहिए. कुछ examples जैसे iron, nickel, cobalt. ठीक है? उसके बाद अगर हम इसकी state पे आएं तो metals are solids at room temperature. Exception किसकी है? Mercury, जो thermometer में डलता है. It is liquid at room temperature. बड़ा important question है आपके boards का, ठीक है? ये आप plus two में पढ़ोगे metals के बारे में बहुत details में, D block elements में, ठीक है? उसके बाद आ जाते हैं non-metals. Non-metals on the other hand क्या हुए? Elements which have tendency to lose, sorry, to gain or share electrons, जैसे carbon, oxygen, fluorine, chlorine, bromine, ठीक है? ये आपके क्या है? Non-metals है, right? So they have a tendency to gain electrons or share electrons, ठीक है? ओके, अगर नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टी देखो, मेटल्स से बिल्कुल ऑपोजिट है. दे आर नॉन मैलिएबल, नॉन डक्टाइल, बैड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. उसके बाद ये शाइन नहीं करते, दे आर डल, दे आर नॉन सोनोरस, टंग टंग आवाज नहीं आती, ठीक है, राइट? उसके बाद दे डू नॉट रिएक्ट विद एसिड्स एंड बेसिस. यूजुअली दे कैन बी सॉलिड्स, दे कैन बी लिक्विड्स, दे कैन बी गैसेस, ठीक है, राइट? उसके बाद लिक्विड नॉन मेटल एक ही है, कौन सा है? ब्रोमीन. सो ब्रोमीन इज लिक्विड नॉन मेटल. उसके बाद एक नॉन मेटल ऐसा भी है विच इज अ गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वो कौन सा है? ग्रेफाइट. ग्रेफाइट क्या होता है? ग्रेफाइट इज अ फॉर्म ऑफ कार्बन. बहुत डिटेल्स में आप हमारे वॉल्यूम 2 में कार्बन के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, राइट? एक छोटा सा पॉइंट और है, मेटल की ऑक्साइड्स क्या होती हैं? बेसिक. और नॉन मेटल्स की क्या होती हैं? एसिडिक, ठीक है? तो आपने कौन सा क्वेश्चन करना है होमवर्क के लिए? यू हैव टू डिफरेंशिएट बिटवीन मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. आई वांट टू सी ऑल द फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज. एक टेबल बनाइए अपने रजिस्टर में, एक तरफ मेटल एक तरफ नॉन मेटल लिखिए, ठीक है? उसके बाद आ जाते हैं मेटलॉइड्स. मेटलॉइड्स क्या होते हैं? जिनमें कुछ प्रॉपर्टीज मेटल्स जैसी हैं और कुछ प्रॉपर्टीज नॉन मेटल्स जैसी हैं. जैसे हो गया आपका बोरॉन हो गया, ठीक है, सिलिकॉन हो गया, राइट? देन यू हैव आर्सेनिक, देन यू हैव एंटीमनी, ठीक है, राइट? देन यू हैव टेलुरियम. मैं इनके नाम इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि आपको अभी इनके सिंबल्स नहीं पता है, ठीक है? बट डोंट वरी, जैसे जैसे आप सेकंड बुक में पढ़ोगे, एस ब्लॉक, पी ब्लॉक, फर्दर प्लस टू में पढ़ोगे, प्लस टू में और इलेवेंथ में पीरियोडिक टेबल का हर एक ग्रुप बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, आपको ये नाम और सिंबल्स अपने आप याद हो जाएंगे. अभी जबरदस्ती याद करने की आपको कोई जरूरत नहीं है, ना टेंशन लेने की जरूरत है, ठीक है? उसके बाद आ जाता है नोबल गैसेस. नोबल गैसेस क्या होती है? नोबल मतलब शरीफ, ठीक है? सो दे आर नॉट वेरी रिएक्टिव, सो दे आर नॉट वेरी रिएक्टिव अंडर नॉर्मल कंडीशंस, ठीक है?
पहले इनको इनर्ट गैसेस कहते थे बट अब इनको इनर्ट नहीं कहते. इनर्ट मतलब जो चीज बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करती. बट वी हैव बीन एबल टू मेक कंपाउंड्स ऑफ ज़ीनॉन एंड क्रिप्टॉन अंडर वेरी एक्सट्रीम कंडीशंस. नोबल गैसेस के कुछ कंपाउंड्स भी पॉसिबल हैं अंडर वेरी हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर कंडीशंस. ठीक है, तो इसलिए अब ये इनर्ट नहीं रही, ये सिर्फ शरीफ हैं. बट अगर इनको तंग किया जाए तो ये बनाती हैं कंपाउंड्स. ठीक है, राइट. सो दिस इज आल्सो योर ग्रुप 18 ऑफ पीरियोडिक टेबल. इनके नाम हीलियम, अगेन मैं नेम लिख रही हूं ताकि आपको याद रहे, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, ज़ीनॉन एंड रेडॉन. ठीक है, ये आपकी छह नोबल गैसेस हैं, राइट. इनमें से पहली पांच जो हैं ये एटमॉस्फेयर में पाई जाती हैं. रेडॉन जो है ये क्योंकि रेडियो एक्टिव है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट हमेशा अनस्टेबल होता है, इसलिए ये एटमॉस्फेयर में नहीं पाई जाती. बाकी पांच हवा में पाई जाती हैं. ठीक है, सो दिस इज हाउ वी क्लासिफाई एलिमेंट्स, राइट. सो नेक्स्ट वी कम टू कंपाउंड्स. ओके, सो टिल नाउ वी हैव कवर्ड द फिजिकल क्लासिफिकेशन. केमिकल क्लासिफिकेशन में हमने प्योर इम्प्योर पढ़ा और उसके बाद प्योर में हमने एलिमेंट्स स्टडी कर लिया है. नाउ लेट्स कम टू कंपाउंड्स. ठीक है, सो कंपाउंड्स और इम्प्योर सब्सटेंसेस के बीच में एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो हम फटाफट देख लेते हैं इम्प्योर सब्सटेंसेस क्या हैं. मिक्सचर्स हैं. ठीक है, सो वी हैव कंपाउंड्स एंड वी हैव मिक्सचर्स. एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ कि कंपाउंड्स और मिक्सचर्स क्या होते हैं और इनमें अलग क्या है. ठीक है, व्हाई इज इट अ पर्टिकुलर सब्सटेंस अ कंपाउंड या मिक्सचर. ठीक है, सो कंपाउंड्स क्या होते हैं, आप सबने पढ़ा हुआ है. व्हाट इज अ कंपाउंड. कंपाउंड क्या होता है, टू और मोर डिफरेंट एलिमेंट्स कंबाइन together in a fixed ratio by mass to form a compound. ठीक है, बहुत important words क्या हैं यहाँ, two or more different elements. ठीक है, कैसे कंबाइन कर रहे हैं, एक फिक्स्ड रेशो में कंबाइन कर रहे हैं. और रेशो किस चीज की, मास की. कहने का मतलब क्या है, अगर मैं कहती हूँ दिस इज व्हाट, ऑल ऑफ यू नो व्हाट इज दिस, दिस इज वाटर, इट इज अ कंपाउंड. कैसे कंपाउंड है, अगर मैं पानी का एक मॉलिक्यूल लूं वो हमेशा ही किससे बना होएगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन. सो दो अलग अलग एलिमेंट से बना हुआ है और पानी का फॉर्मूला हमेशा H2O होगा, इट विल नॉट बी H3O, इट विल नॉट बी OH. ठीक है, तो इसमें हाइड्रोजन का कितना मास है, एक हाइड्रोजन का मास कितना होता है, एक, तो दो का कितना हो गया, टू. उसके बाद ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन एटम का एटॉमिक मास कितना होता है, 16. तो जब भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कंबाइन करके पानी बना रहे हैं तो हमेशा उसके मास की रेशो कितनी होगी, 1:8. ठीक है, इसका मतलब कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन जब 1:8 की रेशो में कंबाइन करेंगे वो हमेशा पानी बनाएंगे. ठीक है, रेशो आपके दिमाग में आना चाहिए. मैं मास की रेशो क्यों ले रही हूँ, व्हाई एम आई टेकिंग द रेशो ऑफ एटॉमिक मास, क्योंकि मास एक कांस्टेंट क्वांटिटी है, उस पे टेम्परेचर और प्रेशर का कोई असर नहीं होता, वॉल्यूम पे होता है. इसलिए रेशो हम किस चीज की ले रहे हैं, मास की ले रहे हैं.
ठीक है. सो दैट्स द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ कंपाउंड. ठीक है, सेकेंड इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि प्रॉपर्टीज ऑफ अ कंपाउंड आर डिफरेंट फ्रॉम इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स. ठीक है, मतलब क्या है इस सेंटेंस का? मतलब है जैसे इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में फिर से देखते हैं, पानी की प्रॉपर्टीज हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों की प्रॉपर्टीज से अलग है. ठीक है, जैसे अगर हम देखें आग बुझा सकते हैं हम पानी से, लेकिन हाइड्रोजन जो है इट इज हाईली इनफ्लेमेबल, मतलब आग बढ़ाती है, बहुत जल्दी आग पकड़ती है. ठीक है, और ऑक्सीजन अगेन इज अ सपोर्टर ऑफ कंबशन, लेकिन पानी बिल्कुल ऑपोजिट, पानी जो है वो आग को बुझा रहा है. क्लियर है? सो प्रॉपर्टीज ऑफ अ कंपाउंड आर डिफरेंट फ्रॉम इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स. ठीक है, राइट. तीसरी चीज क्या है इसमें? तीसरी प्रॉपर्टी है अ कंपाउंड कैनॉट बी सेपरेटेड इंटू इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स बाय फिजिकल मीन्स. कि मतलब सिंपल फिजिकल प्रोसेसेस जैसे उबालना या इवेपोरेशन करना, उससे हम एक कंपाउंड को सिंपल तरीकों से उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स मतलब जिस चीज से वो बना है उसमें उसको बांट नहीं सकते. ठीक है, अगर मैं पानी को फिल्टर कर दूंगी तो क्या होएगा? सारा पानी नीचे आ जाएगा, उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग नहीं होगी. अगर पानी को उबालूंगी तभी क्या आएगा? आई एम गोइंग टू गेट H2O ओनली, सिर्फ वो लिक्विड से गैस बन जाएगा, उसमें से H2 और O2 अलग नहीं होगी. मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे एक स्पेशल टेक्निक यूज करनी पड़ेगी, पानी का इलेक्ट्रोलिसिस करना पड़ेगा. ठीक है, तो मतलब सिंपल फिजिकल तरीकों से मैं पानी को हाइड्रोजन ऑक्सीजन में नहीं बांट सकती. तो एक कंपाउंड क्या हुआ? ये कंपाउंड की डेफिनेशन है, एक कंपाउंड हमेशा दो या दो से ज्यादा डिफरेंट एलिमेंट से बना होता है और वो एक फिक्स्ड रेशो में कंबाइन करते हैं. और किसकी रेशो? उनके मास की रेशो. नंबर टू, जो एक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज हैं वो जिन धातुओं से बना है उनसे अलग होती हैं. ठीक है, एंड नंबर थ्री, एक कंपाउंड को वो जिस एलिमेंट से बना है उनमें मैं फिर से नहीं बांट सकती सिंपल तरीकों से. यस, आई कैन सेपरेट अ कंपाउंड बट यूजिंग ओनली स्पेशल केमिकल टेक्निक्स. ठीक है, क्लियर. सो दिस इज अ कंपाउंड एग्जाम्पल, आप कोई भी ले लीजिए. यू कैन टेक HCl, यू कैन टेक CO2, यू कैन टेक H2SO4 एंड सो ऑन. ठीक है, सो दिस इज अ कंपाउंड. ये जो कंपाउंड है ये फर्दर दो तरह के होते हैं. कंपाउंड्स कैन बी ऑर्गेनिक एंड कंपाउंड्स कैन बी इनऑर्गेनिक. ये आप आने वाले 2 सालों में बहुत डिटेल्स में पढ़ोगे, यहाँ थोड़ा सा मेंशन कर देती हूँ. ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं? जो जिनका प्लांट या एनिमल ओरिजिन है, मतलब वो नेचुरल रिसोर्सेज से एक्सट्रैक्ट किए जा सकते हैं, एनिमल एंड प्लांट्स में से निकाले जा सकते हैं. अगर केमिकली इनका कॉम्पोजिशन देखा जाए सो दे आर बेसिकली हाइड्रोकार्बन्स, कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन एंड कार्बन या उनके डेरिवेटिव्स. इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स कौन से हैं? जिनका मिनरल ओरिजिन है. ठीक है, जो अर्थ में से निकाले जाते हैं, ये प्लांट्स एंड एनिमल से निकलते हैं. और जो बाकी बच गए आसान तरीका जो ऑर्गेनिक नहीं है वो इनऑर्गेनिक है. ठीक है, जैसे H2SO4, HCl वगैरह, ये सारे क्या हैं? ठीक है, दीज आर इनऑर्गेनिक. ऑर्गेनिक क्या हो जाएंगे? जैसे आपने पढ़ा था मीथेन, ठीक है, यू हैव मीथेनॉइक एसिड, ठीक है, यू हैव प्रोपेन, यू हैव लेट्स से फॉर्मिक एसिड, यू हैव मीथेनल. ये सारे क्या है? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं. और ये क्या है? इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं. क्लियर है? ओके, सो क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ कंपाउंड्स, उसके बाद आते हैं हम मिक्सचर्स पे.
ठीक है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की अलग से बहुत बड़ी क्लासिफिकेशन है जो आप इस बुक के थर्ड लास्ट चैप्टर में पढ़ोगे, वॉल्यूम 2 के, ठीक है। आपके पास अगेन चैप्टर आएगा बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है। सो आप उसमें पढ़ोगे। सो यू कैन क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस। अब हम पढ़ते हैं मिक्सचर्स। सो नाउ अब हम कहां पे आ गए, हम अब आ गए अपने क्लासिफिकेशन के लास्ट स्टेप में, दैट इज इम्प्योर सब्सटेंसेस या मिक्सचर्स, ठीक है। मिक्सचर्स क्या होते हैं? हाँ जी, मिक्सचर्स क्या होते हैं? टू और मोर डिफरेंट एलिमेंट्स कंबाइनिंग इन एनी रेशो इन सच अ वे दैट द प्रॉपर्टीज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स आर रिटेन्ड and a mixture can be separated into its constituent elements by simple physical means, ठीक है। ये तो हो गई डेफिनेशन, अब हम इसको समझते हैं। सो कैन यू सी पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंस इन एनी रेशियो, इसका मतलब क्या है? जैसे अगर मैं एक ग्लास पानी ले लूं, मैं उसमें एक चम्मच चीनी भी डाल सकती हूँ, ठीक है। मैं उसमें दो चम्मच चीनी भी डाल सकती हूँ, मैं तीन भी डाल सकती हूँ, चार भी डाल सकती हूँ। सो दे आर कंबाइनिंग इन एनी रेशियो। टू और मोर एलिमेंट्स की जगह इसको आप और ब्रॉड कर सकते हो, टू और मोर डिफरेंट सब्सटेंसेस, क्योंकि ये एलिमेंट्स भी हो सकते हैं और ये कंपाउंड्स भी हो सकते हैं, ठीक है। दोनों एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मैं आयरन फिलिंग्स और सल्फर पाउडर को मिक्स करूं तो वो दो एलिमेंट्स का मिक्सचर है। अगर मैं पानी और चीनी को मिक्स कर रही हूँ तो वो दो कंपाउंड्स का मिक्सचर है। तो मिक्सचर में खास क्या है? मिक्सचर एक घोल है, ठीक है, जिसमें वो जो दो या दो से ज्यादा चीजें मिक्स की हैं उनकी रेशो वेरी हो सकती है, ठीक है। जैसे आप दूध पीते हो तो आप उसमें एक चम्मच बॉर्नविटा भी डाल सकते हो, दो भी डाल सकते हो, तीन भी डाल सकते हो, क्लियर है। उसके बाद वो कैसे कंबाइन कर रहे हैं, उसमें एग्जैक्टली एक केमिकल रिएक्शन नहीं हो रहा है, उसमें एक काइंड ऑफ फिजिकल चेंज हो रहा है, राइट। सो कैसे हो रहा है कि प्रॉपर्टीज आर रिटेन्ड। जैसे अगर आप नींबू पानी बनाते हो, ठीक है, तो उसमें आपको नींबू की खटास भी आती है आपके मुंह में, नमक का उसका सॉल्टीनेस भी आती है और शुगर की मिठास भी आती है, ठीक है। सो नींबू पानी क्या हो गया? मिक्सचर हो गया। सेकेंडली उसमें आप कितनी भी चीनी, कितना भी नींबू डाल सकते हो, राइट। प्रॉपर्टीज भी रिटेन्ड है और एनी रेशियो, राइट। उसके बाद तीसरा पॉइंट जो कंपाउंड और मिक्सचर का अलग था, मिक्सचर में क्या है? इट कैन बी सेपरेटेड बाय सिंपल फिजिकल मींस, ठीक है। जैसे अगर मैं चॉक और वाटर ले लेती हूँ और एक फनल में फिल्टर पेपर लगा के उसको पास करती हूँ तो क्या होएगा? एनी आइडिया? यस, जो चॉक है वो ऊपर बैठ जाएगी, पानी नीचे चले जाएगा। नमक और पानी को अगर मैं काफी देर तक बाहर रख दूं तो क्या होएगा? सारा पानी जो है वो इवेपोरेट हो जाएगा। तो सिंपल फिजिकल मींस से मैं सेपरेट कर सकती हूँ, ठीक है, राइट। सो दीज आर मिक्सचर्स। तीनों पॉइंट्स अलग है, कंपाउंड में फिक्स्ड रेशो थी, इसमें एनी रेशो है। कंपाउंड में कंपाउंड की प्रॉपर्टीज कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से अलग होती है, मिक्सचर में जो कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स हैं या सब्सटेंसेस हैं या कंपाउंड्स हैं, ठीक है, उनकी प्रॉपर्टीज रिटेन रहती हैं, ठीक है। उसके बाद एक
मिक्सचर कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स या कंपाउंड्स में सिंपल फिजिकल मीन से सेपरेट हो सकता है जबकि एक कंपाउंड नहीं हो सकता। ठीक है, तो यहाँ भी हम एलिमेंट्स और कंपाउंड्स लिख देते हैं दोनों तरह के, क्योंकि आपने एग्जांपल्स पढ़ लिए हैं। ठीक है, फर्दर हाउ डू आई क्लासिफाई माय मिक्सचर्स, अभी हमने पढ़ा मिक्सचर्स, अब ये मिक्सचर्स भी दो तरह के होते हैं, होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। होमो मतलब एक जैसा, जैसे अगर मैं सॉल्ट एंड वाटर सॉल्यूशन ले रही हूं तो ये मेरा क्या है, होमोजेनियस मिक्सचर है, क्योंकि इसमें जो इसकी कॉम्पोजिशन है सॉल्ट एंड वाटर की वो पूरे में एक जैसी आएगी। अगर हम नींबू पानी का भी एग्जांपल ले लें, अगर हम उसको अच्छे से मिक्स करें और उसका एक मिक्सचर बनाएं तो आपको नींबू पानी का पूरे ग्लास में एक ही टेस्ट रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि एक बार मीठा आएगा, एक बार नमकीन आएगा, एक बार खट्टा आएगा। दैट मींस जो उसमें नींबू चीनी नमक के पार्टिकल्स थे वो यूनिफॉर्मली बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो गए हैं, तो होमोजेनियस मिक्सचर हुआ। ठीक है, सो होमोजेनियस मिक्सचर्स कौन से होते हैं, जिसमें कॉम्पोजिशन ठीक है इज यूनिफॉर्म, अच्छे से मिक्स हो गया। हेट्रो मतलब अलग, तो इसमें कॉम्पोजिशन इज नॉट यूनिफॉर्म। अगर आप एग्जांपल ले लो शुगर एंड सैंड का, आप उसको कितना भी मिक्स करने की कोशिश करो ठीक है, उसका कॉम्पोजिशन सेम नहीं होगा। अगर आप खाने वाला नमकीन भी ले लो, उसको भी तो हम मिक्सचर कहते हैं ना, जैसे आप नमकीन खाते हो तो कभी मूंगफली आती है, कभी आपकी सेवियां आती हैं मुंह में ठीक है, कभी दाल आ जाती है, तो कॉम्पोजिशन कभी भी बराबर नहीं होता। क्लियर? ठीक है, सो दिस फिनिशेस आवर क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। सो रिक्वेस्ट यू टू प्रिपेयर द नोट्स, इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, सो यू ऑल हैव माई नंबर, माई व्हाट्सएप नंबर इज 9888911251, या आप अकेडमी ग्रुप में डाल सकते हैं, या काफ़ी बच्चों का अभी ग्रुप में नाम नहीं होगा, सो यू कैन सेंड योर व्हाट्सएप नंबर्स ऑन माई फोन नंबर, सो आई एम गोइंग टू पुट यू इन द ग्रुप फॉर क्लास 9। ठीक है, सो प्लीज मेक द नोट्स एंड रिवाइज दिस। So we'll discuss the next topic in the next video lecture. Thank you.